Hello everyone, I'm Dr. Nupur and in this video we are going to discuss about the role of the essential nutrient elements. जैसा कि अपन ने पढ़ा था अपने previous lecture में, essential elements क्या हैं, which are essential for the growth and the development of the plants. तो ये कोई ना कोई role perform करते हैं plant के अंदर. That's why they are essential. और इनका absence क्या होगा? It will have effect on the plant, which will appear in the form of the deficiency symptom. So, यहाँ पर हम मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दोनों के रोल्स को डिटेल में स्टडी करेंगे. सबसे पहले हम पढ़ते हैं अबाउट द रोल ऑफ द मैक्रो न्यूट्रिएंट्स. मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में भी हम स्टार्ट करते हैं विद द नाइट्रोजन. नाइट्रोजन जो है, इट इज़ द मैक्रो न्यूट्रिएंट विच इज रिक्वायर्ड बाय द प्लांट इन द ग्रेटेस्ट अमाउंट. वो मैक्रो न्यूट्रिएंट है नाइट्रोजन जो कि प्लांट को सबसे ज़्यादा अमाउंट में चाहिए. And it can be absorbed by the plant mostly in the form of nitrate, but can also be taken up in the form of nitrite or ammonium ions. Clear? तो यहाँ मैंने लिखा है absorbed mainly as nitrate, though some also taken up as nitrite or ammonium ions. तो mainly ये जो absorb होगा वो nitrate के form में होता है, लेकिन nitrite और ammonium ions के form में भी ये absorb किया जा सकता है by the plants. Essential nutrient required by the plants in the greatest amount, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था. Then it is required by all the parts of the plant, particularly the meristematic tissues. Meristematic tissues, कौन से tissues हैं? Which shows active cell division. And metabolically active cells. जो metabolically active cells हैं, वहाँ पर भी nitrogen का content ज़्यादा होना चाहिए. It is the major constituent of the proteins, the nucleic acids, vitamins and the hormones. इनका important constituent के रूप में जो है nitrogen मौजूद रहता है. So this was about the nitrogen. जब हम बात करते हैं second macronutrient की, that is phosphorus. देखिए phosphorus की जब हम बात करेंगे तो it is absorbed by the plant in the form of phosphate ions. Phosphate ions के रूप में जो है it will be absorbed by the plants either in the form of dihydrogen phosphate or monohydrogen phosphate. Now, जो phosphorus है, it is an important constituent of the cell membrane. If you remember, cell membrane में क्या मौजूद होते हैं? Phospholipids. Phospholipids की बनी होती है, lipid की bilayer मिलती है. तो ये phospholipids क्या है? Derived lipids हैं, जिसके अंदर जो एक fatty acid chain है, it is replaced by the phosphate group. क्या? तो सेल मेम्ब्रेन का इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है, एनर्जी रिच कंपाउंड का इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है, दैट इज द एटीपी. तो एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, इसके अंदर भी क्या मौजूद है? फॉस्फरस इन द फॉर्म ऑफ फॉस्फेट. सर्टन प्रोटीन्स, प्रोटीन के फॉस्फराइलेशन में भी फॉस्फरस का यूज होगा. जहां भी मैं वर्ड यूज कर रही हूँ फॉस्फराइलेशन, तो जितने भी फॉस्फराइलेशन रिएक्शन है उसमें किसका रिक्वायरमेंट होगा? फॉस्फरस का. फॉस्फराइलेशन मीन्स एडिशन ऑफ फॉस्फेट. इवन द सिंथेसिस ऑफ एटीपी इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ फॉस्फराइलेशन रिएक्शन, इन विच एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट विल lead to the formation of the ATP, that is the energy currency of the cell. So it is also a type of phosphorylation reaction. Clear? Then phosphorus is also an important component of all the nucleic acid. DNA ho gaya, RNA ho gaya, ye kisse milkar bante hai? Nucleotides se milkar bante hai. Aur jo nucleotides hai, they are composed of the nitrogen base, pentose sugar, that can be deoxyribose or ribose sugar, and the phosphate. So, chahe DNA hai, chahe RNA hai, in dono ke andar hi phosphorus maujood hoga in the form of phosphate. So, that was all about the phosphorus. Clear? Toh phosphorus mein humne kya dekha? It is absorbed by the plants in the form of phosphate ions as dihydrogen phosphate or monohydrogen phosphate. Important constituent of the cell membrane, it is present in the form of phospholipids. Certain proteins, protein ke phosphorylation mein bhi ye helpful hai, and all nucleic acid and nucleotides.
Then it is required for the phosphorylation reaction. What are phosphorylation reaction? That is an addition of the phosphate, is technically known as the phosphorylation reaction. Formation of ATP, that is adenosine triphosphate from adenosine diphosphate and inorganic phosphate, is also a type of phosphorylation reaction. So after that we'll move to the third macronutrient, that is the potassium. पोटेशियम की जब हम बात करते हैं तो पोटेशियम जो है इट विल बी अब्सॉर्ब बाय द प्लांट्स इन द फॉर्म ऑफ पोटेशियम आयंस. पोटेशियम आयंस के रूप में जो ये है अब्सॉर्ब किया जाता है बाय द प्लांट्स एंड इट इज़ रिक्वायर्ड इन द अबंडेंट क्वांटिटीज. अबंडेंट क्वांटिटीज मतलब ज़्यादा क्वांटिटीज में इसकी ज़रूरत पड़ती है. किसके लिए? फॉर द मेरिस्टमैटिक टिश्यूज. मेरिस्टमैटिक टिश्यूज आर द एक्टिवली डिवाइडिंग टिश्यूज. इनके अंदर जो होगा इसका अबंडेंट क्वांटिटी होना ज़रूरी है. बर्ड्स हो गई, लीव्स हो गई एंड रूट टिप्स हो गई. नाउ विल डिस्कस अबाउट द फंक्शंस ऑफ द पोटेशियम आयंस. जब हम फंक्शंस की बात करते हैं तो सबसे पहला जो फंक्शन आता है दैट इज इट हेल्प्स टू मेंटेन द एनायन कैटायन बैलेंस. अब एनायंस क्या है? नेगेटिवली चार्ज आयंस. कैटायंस क्या है? पॉजिटिवली चार्ज आयंस. सो इनको ये बैलेंस करके रखता है. सेकेंड आता है इन्वॉल्व्ड इन प्रोटीन सिंथेसिस. देखिए हम आगे बात करेंगे, जब हम नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म पढ़ेंगे तब हम ये देखेंगे जो प्लांट्स हैं दे अब्सॉर्ब द नाइट्रेट. ओके एंड इट रीचेस टू द एरियल पार्ट्स ऑफ द प्लांट वेयर इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू द प्रोटीन्स. तो ये जो नाइट्रेट का जो अब्सॉर्प्शन है थ्रू द रूट्स उसमें कौन हेल्प करता है? पोटेशियम आयंस. एंड इट ऑल्सो हेल्प्स इन द ट्रांसपोर्ट ऑफ मटीरियल टू एंड अवे फ्रॉम द साइट ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस. देन आता है इन ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा. अपन ने पढ़ा था मैकेनिज्म ऑफ ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा में पोटेशियम आयन थ्योरी दैट वाज प्रपोज्ड बाय लेविट. आई एक्सप्लेन टू यू इन द लेक्चर ऑफ ट्रांसपिरेशन इन ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स. ओके तो वहाँ मैंने आपको बताया भी था जो पोटेशियम आयन्स हैं दे आर एक्सचेंज फॉर द प्रोटॉन्स. एज अ रिजल्ट जो है इट विल लीड टू द ओपनिंग ऑफ द स्टोमेटा. ठीक है, अब जब पोटेशियम आयंस अंदर आते हैं तो एज अ रिजल्ट क्या होता है? ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाता है, पानी अंदर की तरफ आएगा, दो गार्ड सेल्स हैं वो क्या हो जाएंगे? टर्जेड हो जाएंगे. एज अ रिजल्ट द स्टोमेटा ओपन्स. तो ये जो पोटेशियम आयंस हैं दे विल रेगुलेट द ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा बाय चेंज इन द टर्जिडिटी ऑफ द गार्ड सेल्स. तो आपका ये वाला पॉइंट भी कवर हो जाता है यहाँ पर. दैट इज इट हेल्प्स टू मेंटेन द टर्जिडिटी ऑफ द सेल्स. क्लियर? इट ऑल्सो हेल्प इन द एक्टिवेशन ऑफ एंजाइम्स. बहुत से एंजाइम्स जो हैं दे आर एक्टिवेटेड बाय मीन्स ऑफ द पोटेशियम आयंस. सबसे कॉमन एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ, दैट इज द फॉर्मेशन ऑफ ATP. दैट इज ATP सिंथेस एंजाइम को जो ट्रिगर करता है वो कौन करता है? पोटेशियम आयंस. So that was all about the macronutrient nitrogen, phosphorus and the potassium. Now in continuation with the role of the macronutrients, we'll study about the role of calcium. देखिए calcium जो absorb होता है plants के through, it is absorbed in the form of calcium ions. Calcium ions के रूप में जो है calcium का absorption देखने को मिलता है. Then it is required by the meristematic and the differentiating tissues. Meristematic tissues तो कौन से हो गए? जैसा मैंने आपको बताया था जो actively dividing है. और डिफरेंशिएटिंग कौन से हो गए? जो कि मैच्योर हो रहे हैं. ठीक है, देन फंक्शंस की अगर हम बात करते हैं तो ड्यूरिंग द सेल डिवीजन इट इज़ यूज्ड इन द सिंथेसिस ऑफ द सेल वॉल. सेल वॉल के सिंथेसिस में जो है कैल्शियम आयंस प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल, पर्टिकुलरली इन द सिंथेसिस ऑफ द मिडल लैमेला. मिडल लैमेला जो बनी होती है वो किसकी बनी होती है? कैल्शियम पैक्टेट की. क्लियर? Then it also help in the formation of the mitotic spindle. Spindle जो बनती है during the cell division, that is formed in the presence of the calcium ions. Then it also accumulates in the older leaves. Older leaves में accumulate हो जाता है क्योंकि ये कैसा है calcium? It is immobile. ये move नहीं कर सकता है, इसलिए older leaves के अंदर इसका accumulation देखने को मिलता है. Then
It is also required in the normal functioning of the cell membrane. Membrane की permeability को ये maintain करता है. Important role in regulating the metabolic activities. Different metabolic activities को जो है ये regulate करेगा. And it also activates certain enzymes which are related to the chromosome formation. Besides that, also help in the activation of enzyme like phospholipase. Then अपन बात करते हैं आफ्टर दिस मैग्नीशियम. मैग्नीशियम जो है इट इज़ अब्सॉर्ब्ड बाय द प्लांट्स एज अ मैग्नीशियम आयन. मैग्नीशियम आयन के रूप में ये अब्सॉर्ब होता है जो कि एक डायवेलेंट आयन है. क्लियर. इट एक्टिवेट्स द एंजाइम्स ऑफ फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन. जब हम फोटोसिंथेसिस की बात करें तो मैग्नीशियम आयन एक्टिवेट करता है रुबिस्को एंड पेपकेज विच आर द मेन एंजाइम्स ऑफ फोटोसिंथेसिस. क्लियर. देन रेस्पिरेशन की हम बात करें तो रेस्पिरेशन के लिए इट हेल्प इन द एक्टिवेशन ऑफ हेक्सोकाइनेस, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेस एंड पाइरूवेट काइनेस. ये आपको और क्लियर हो जाएगा व्हेन वी विल स्टडी दीज चैप्टर्स ऑफ फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन. इट इज़ द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ द रिंग स्ट्रक्चर ऑफ द क्लोरोफिल. क्लोरोफिल का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें पॉर्फायरिन रिंग मौजूद होती है जिसके अंदर मैग्नीशियम देखने को मिलता है. Then it helps to maintain the ribosome structure. Ribosome के structure को maintain करता है. This we have studied in cytology when we have studied the cell, the unit of life. वहाँ हमने जब ribosome पढ़ा था वहाँ हमने ये study भी करा था कि जो दो sub units हैं ribosome के, whether it is 70S ribosome or whether it is the 80S ribosomes. हर एक राइबोसोम किससे मिलकर बनता है? दो सब यूनिट से मिलकर बनता है. एंड दीज सब यूनिट्स ऑफ राइबोसोम्स दे जॉइन टुगेदर टू फॉर्म द इंटैक्ट राइबोसोम एट द टाइम ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस. और उसके लिए एक पर्टिकुलर मैग्नीशियम आयन कॉन्सेंट्रेशन रिक्वायर्ड होता है. और आपको याद हो तो मैंने बताया भी था कि कितना मैग्नीशियम आयन कॉन्सेंट्रेशन रिक्वायर्ड है, 0.001 m. क्लियर. इस पे दो सब यूनिट जो होंगे दे जॉइन टुगेदर टू फॉर्म द इंटैक्ट राइबोसोम एट द टाइम ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस. सो दैट वॉज अबाउट द मैग्नीशियम. देन हम बात करते हैं अबाउट द नेक्स्ट मैक्रोन्यूट्रिएंट, दैट इज द सल्फर. सल्फर जो होता है इट इज अब्सॉर्ब बाय द प्लांट्स एज द सल्फेट आयन्स. सल्फर इज द इम्पॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ टू अमीनो एसिड्स, दैट इज द सिस्टीन एंड द मेथियोनिन. इनके अंदर जो है सल्फर देखने को मिलता है. देन इट इज ऑल्सो द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ सेवरल कोएंजाइम्स, विटामिन्स. विटामिन्स में किसके अंदर सल्फर पाया जाता है? थायमिन, दैट इज विटामिन B1, एंड बायोटिन, दैट इज विटामिन B7. कोएंजाइम ए के अंदर भी सल्फर देखने को मिलता है. एंड फेरेडॉक्सिन. फेरेडॉक्सिन इज आयरन सल्फर प्रोटीन्स दैट आर इन्वॉल्व्ड इन द रिडॉक्स रिएक्शन. इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, फेरेडॉक्सिन, फेरेडॉक्सिन. सो आयरन इन्वॉल्व्ड इन रिडॉक्स रिएक्शन, ठीक है, रिडक्शन ऑक्सीडेशन रिएक्शन जिसके अंदर आयरन इन्वॉल्व्ड है उसको हम क्या कहते हैं? फेरेडॉक्सिन. क्लियर. इसको हम पढ़ेंगे व्हेन वी विल स्टडी द फोटोसिंथेसिस, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन. वहां पर आता है प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ऑफ PS1, दैट इज द फेरेडॉक्सिन. क्लियर. सो दैट वाज अबाउट द रोल ऑफ द मैक्रोन्यूट्रिएंट कैल्शियम, मैग्नीशियम एंड सल्फर. तो लेट्स टेक अ क्विक रिव्यू. अपन ने कौन कौन से एलिमेंट्स देखे हैं? वी हैव स्टडीड अबाउट द कैल्शियम. कैल्शियम किस फॉर्म में अब्सॉर्ब होता है? प्लांट्स के थ्रू इन द फॉर्म ऑफ कैल्शियम आयन्स. कैल्शियम आयन्स जो हैं इट इज़ मेनली रिक्वायर्ड बाय द मेरिस्टेमेटिक एंड द डिफरेंशिएटिंग टिश्यूज फंक्शंस में सबसे पहला आता है. ड्यूरिंग द सेल डिवीजन इट इज़ यूज इन द सिंथेसिस ऑफ द सेल वॉल, पर्टिकुलरली द मिडल लैमेला. यानी अगर कैल्शियम की डेफिशिएंसी है तो मिडल लैमेला का फॉर्मेशन नहीं होगा. सेल डिवीजन के दौरान ये माइटोटिक स्पिंडल के फॉर्मेशन में भी हेल्पफुल है. इसके अलावा इट एक्यूमुलेट्स इन द ओल्डर लीव्स. ओल्डर लीव्स के अंदर यह एक्यूमुलेट होता है क्योंकि कैल्शियम आयन्स जो हैं दे आर इमोबाइल, दे आर नॉट मोबाइल. नहीं तो जनरली क्या होता है, ड्यूरिंग द सेनेसेंस और द एजिंग ऑफ द लीव्स, जैसे जैसे एजिंग होती है लीव्स में तो जो न्यूट्रिएंट्स है दे विल मूव फ्रॉम द ओल्डर टू द यंग पार्ट्स. क्लियर. लेकिन जो कैल्शियम है क्योंकि ये इमोबाइल है, इट इज नॉट मोबाइल, इसीलिए ये किसके अंदर देखने को मिलेगा? ओल्डर लीव्स के अंदर एक्यूमुलेट होता है.
और इसकी डेफिशिएंसी सबसे पहले देखने को मिलेगी इन द केस ऑफ द यंग लीव्स. इट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन नॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ द सेल मेम्ब्रेन, यानी मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी को ये मेंटेन करता है. इसके अलावा इट ऑल्सो प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन रेगुलेटिंग द मेटाबॉलिक एक्टिविटीज. ओके, इट एक्टिवेट सर्टन एंजाइम्स, पर्टिकुलरली द एंजाइम्स विच आर इन्वॉल्व इन द क्रोमोजोम फॉर्मेशन एंड ऑल्सो इन द फॉस्फोलाइपेस एंजाइम. देन मैग्नीशियम की हम बात करें तो मैग्नीशियम इज अब्सॉर्ब्ड इन द फॉर्म ऑफ डायवेलेंट आयंस, दैट इज द मैग्नीशियम आयंस. इट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द एक्टिवेशन ऑफ एंजाइम्स ऑफ फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन. फोटोसिंथेसिस के अंदर पर्टिकुलरली द रूबिस्को एंड पेपकेस एंजाइम, एंड इन रेस्पिरेशन एक्टिवेशन ऑफ एंजाइम में ये हेल्प करेगा फॉर हेक्सोकाइनेस, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेस एंड पायरोवेट काइनेस. Also, one thing you have to remember, it also helps in the synthesis of DNA and RNA. Synthesis of DNA and RNA. DNA और RNA न्यूक्लिक एसिड के सिंथेसिस में ये हेल्पफुल है, जीनोमिक स्टेबिलिटी को ये बनाए रखता है. क्लियर? Then it is an important constituent of the ring structure of the chlorophyll. Chlorophyll के अंदर जो porphyrin ring होती है उसके अंदर magnesium मिलता है, and magnesium is also helpful to maintain the ribosome structure. यानी जो दो sub units हैं they join together to form the intact ribosome at a particular magnesium ion concentration at the time of protein synthesis. Next हम बात करते हैं about the sulfur. It is absorbed by the plants in the form of sulfate ions. सल्फेट आयंस के रूप में जो है प्लांट्स इसको अब्सॉर्ब करते हैं. सल्फर इम्पॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है ऑफ द टू अमीनो एसिड, दैट इज सिस्टीन एंड मीथियोनिन. इस पे क्वेश्चन आ जाता है विच टू अमीनो एसिड कंसिस्ट ऑफ द सल्फर, किसके अंदर सल्फर पाया जाता है. सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड्स आर सिस्टीन एंड द मीथियोनिन. इसके अलावा बहुत से कोएंजाइम्स के अंदर मिलता है, विटामिन्स के अंदर मिलता है, जैसे कि थायमिन दैट इज विटामिन B1 एंड बायोटिन दैट इज विटामिन B7. कोएंजाइम ए के अंदर भी सल्फर देखने को मिलेगा. इसके अलावा फेराडॉक्सिन के अंदर भी सल्फर पाया जाता है. बिकॉज फेराडॉक्सिन क्या है, बेसिकली आयरन सल्फर proteins have that are involved in the redox reactions. So that was all about the role of the macronutrients in the plants.